दोस्तों अभी देखिए ये मयूरी का ई रिक्शा आया हुआ है जिसका हमने मोटर को ओपन किया हुआ है और इसमें प्रॉब्लम देखिए क्या है। ये जो मोटर है ये देखिए किस तरह से आवाज़ कर रही है। ठीक है, जैसे ही चालू करेंगे तो देखिएगा किस तरह से आवाज़ करेगी। तो ये देखिए किस तरह से मोटर आवाज़ आ रहा है। ठीक है दोस्तों, और इसमें प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे आपको दिखा दें। ये जो इसका बेरिंग है ये ख़त्म हो चुका है। ठीक है, इसके वजह से ये देखिए घूम रहा है, लेकिन फुल एक्सलेटर दीजिए तो ये देखिए कितना साउंड कर रही है। ठीक है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। ठीक है, तो अभी हम इस मोटर को ओपन करेंगे, इसका मैग्नेट और सोप्ते को बाहर निकालेंगे, फिर इसका बेरिंग को चेंज करेंगे और इसका फुल वीडियो मैं YouTube चैनल में अपलोड कर दूंगा, वहां से जाके देख सकते हैं।